हेलो गाइज केमी अच्छा आई होप भलरे थे भल रहा दरकार वेलकम टू माय चैनल सोमू ब्लॉग्स। आपको जमी कही कि पूर्व वीडियो जे मो कॉलेज रिवील करी किंतु कॉलेज रे आमको कहते आज आउटिंग ने बोली से मुझे देखिए कौन कर कॉलेज आज तो वर्षा हो बहुत कॉलेज वाला आमको आउटिंग नौ नहीं देखा 2000 years later देखो तो खाई आई पूरा झाड़ नाड़ पूरा पूरा गोटे सुधा आज वर्षा हो देखो तो आम रूम सारा पूरा ड्रेस पत्र सुखाई सब पूरा रूम पूरा फुल हो मुंड से मुंडे सब फुल हो मो सहित दुईटा रूममेट अच्छा बहुत भल रूममेट मोर भल पिला बहुत गाइज आम पूरा कन्फर्म होगा बोली एवं देखो आसी मेसेज आम ये देखिए तले आसी बस आसगला बोली आमको करसारे मेसेज तेणु आम बाहर की जा जल्दी आप भाई टोटली पूरा फुल रेडी जाऊँ जीव बस जाकि सीधा बस देखा करी वर्षा जो रेट रोचे बाध्य चप्पल पहन जा पड़ा कौन करवा भाग्य देखिए ये आम बर्तमान बस सब छिड़ा बर्तमान आम NH16 पहुँची देखिए तो कॉलेज छुआ मैंने पूरा रास्ता कवर कर पूरा राली गोटा बाहर कर दी पूरा आम मार्केट एरिया पशि भावुँ गोटे ग्रुप फोटो उठे सब पिला मिसिकी देखा ये हूँ आमर भुवनेश्वर यूनिट 2 BMC केसरी मॉल पिला समस्त भितर को जाऊँच सिक्यूरीटी भाई मैंने कहते मॉल टोटाली पूरा 5टा फ्लोर है आम सब फ्लोर गोटे गोटे कर बुलू देखा केमती लगुच मुझे आगुरी आई बहुत थर कि मैक्सीम पिला तो आसी ना आम जो मैंने भुवनेश्वर होना जोरबाटर जो मैंने आम कॉलेज आते से देखना से बुलीजे भल मॉल आमर ये पिला माने समस्ते पूरा वीडियो करे व्यस्त देखिए ये केते भल भल ड्रेस कलेक्शन अच्छी जदि हम आम भी आज ड्रेस किणवा भल ड्रेस देखी किणवा मॉल बाहर पर देखा कड़े बुला देखा तो पिलाटा आम सब बुलून समस्ते देखुं ड्रेस देखिए तो सब मॉल पूरा फुल हो आम कॉलेज पूरा खाली आम गीता कॉलेज स्टूडेंट मैंने आज पूरा मॉल फुल गोटे पूरा सुंदर व्यू पूरा मॉल देखिए पूरा लिफ्ट टोटली पूरा फुल हो पिला लिफ्ट पाखापाखि 10 ରୁ 8 आम टोटाली लिफ्ट जावाई पाखापाखि 10 ରୁ अधिक पिला छिड़ा किंतु लिफ्ट रे पिला पिला मिसी पूरा बुलूँ पूरा टोटाली ऊपर तल टूर कर देखते 4 कि आ भर 10 ରୁ अधिक पिला कहते आम मैंने शेष बाध्य हो सीढ़ी पटे आसलु कारण जाम आम सांग जाइए ये हूँ मार्केट बिल्डिंग यूनिट 2 गणेश पूजा देखिपे आम बर्तमान आसी गवर्नर हाउस स्क्वायर पहुँची जाइए आज आपण किसी अलग धरणर पूरा लुक देखा मिले सुपर कार लग्जरियस कार सब आज देखा मिले आपम राजभवन गेट नंबर 3 रूट देखो पूरा पानी पानी हो जाए देखिपे आगे हूँ राजभवन ओडिशा लिखाई केत गेट ये हूँ आम गवर्नमेंट ITI भुवनेश्वर जमी कहते आपको देखूँ ये रोल्स रॉयस क्लासिक फरारी बेंटली 3टा गाड़ी थे बेंटली पछक भी आउ गोटे रोल्स रॉयस थी रोल्स रॉयस टॉप मॉडल टी रोल्स रॉयस पछक यहाँ ऑडी Q80 जोटा कि ऑडी सब टॉप मॉडल जोटा ऑडी पछक मर्सिडीज थी गछ भर कि देखा जानी भल कि तथापि मैंने देख ट्राए कर देखा कि देखानी ऑडी मर्सिडीज पाखक गोटे मिनी कूपर गोटे थुआई बहुत सुंदर देखा मिनी कूपर टी किंतु कैमेरा एत भल से क्लीयर आसपारनी आम ए गंगानगर आड़े जाऊँ देखते मो सांग मान समस्त देखिपे मोर लेफ्ट साइड गोटे इंडियन ऑयल पेट्रोल पंप देखा जोटा कि वर्षे तले ब्लास्ट होता जार गोटे टांकी उड़ीकी जाइए गंगानगर पड़ता बहुत खतरनाक देखिए तो केड़े जोर वर्षा हो आम जाइए मो बस स्टाण्ड छिड़ाइलु किंतु बस आसिया डेरी होबार आम पलि अटो जाऊँ पुणी आमर यूनिट 2 मार्केट को पलैबू कारण आम कॉलेज बस ये लगी आम आईलु केवल गाड़ी देखा देखिए मुझे वर्षा ओदा है मैंने बुलूँ मार्केट ही आनी कॉलेज पचर दौड़ी आऊँ भाई टोटली पूरा ओदा हम अभी आए थे फरारी देखने के लिए मगर कोइंसिडेंटली बारिश हो गया तो क्या करें अब जा रहे हैं अपने बस के सो गाइस देखि पारे आम वर्षा पूरा ओदा ओदा पूरा देखो पूरा सार्ट मुंड मुंड ओदा आउ बाध्य आम बस आसे बाध्य कौन करूँ आम जाइलु बुलापी पूरा आउ जो टाइम था आम पाखे वर्षा न होता
टोटल आज पूरा भुवनेश्वर पूरा आज पूरा खेदी दे जाइलु कौन कर दुर्भाग्यवश तो वर्षा हबार आम आज पूरा बाध्य आसी बस बसवा पड़ा आज देखिए खाली आज गीता गीता माने पूरा रास्ता सारा खाली गीता बस लगी मुंड पूरा आराम कर पाखापाखि 7टी बस लगी देखिए आम पीसीआर भ्यान को देखिए आम डरी जाइलु किंतु से खोजुले जन पिला को माने रिलेटिव खोजुले से आम देखिए डरी जाइलु बहुत देखिए गाइज केमी दौरान पिला मैंने आमर देखु जमी जापे आम भी आसी बर्तमान पहुँच जाइए पूरा उदा पूरा जाइलु पूरा आज तो ज्वर पूरा निश्चिंत हम आज देखु टाइम आसी 6टा 26 है आपन तो उल्टा देखो 6टा 26 है आम जाइलु 3टारू आज बेस समय बुलीगलानी कि वर्षा जो है वर्षा में आज सब मैंने खजल होगा देखिए आज कौन करवा आज वीडियो को ये एंड करवा जब वीडियो भल लगे तो कमेंट कर कहे लाइक शेयर सब्सक्राइब करेंगे देखा न्यू ब्लॉग रे।